हवाओं के भरोसे केवल पतंगे उड़ती हैं, चिड़िया नहीं। जिसके खुद के पंख हो वो अपनी उड़ान के फैसले खुद करती है। तो जितनी भी हवाएं हैं ना, रिसोर्सेज हैं आपकी जिंदगी में जो आपको रोक रही हैं, टोक रही हैं, उनके भरोसे मत रहो। अपने पंख खुद मजबूत करो, अपनी जिंदगी के फैसले खुद लो और फिर देखो उड़ान कहां से कहां पहुंचती है। हवाओं के भरोसे केवल पतंगे उड़ती हैं, चिड़िया नहीं। जिसके खुद के पंख हो वो अपनी उड़ान के फैसले